जय जगन्नाथ। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिर्विद्यानगम्यं वंदे विष्णुभवभयहरं सर्वलोकैकनाथं सर्वलोकैकनाथं सर्वलोकैकनाथं। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शक बंधु, नंदीघोषर स्वतंत्र कार्यक्रम माघ महात्म्य को आपण मानक स्वागत। दर्शक बंधु, गत अध्याय आपण माने श्रवण करुथिले माघ स्नानर धर्म कथा विषय। श्रीकृष्ण भगवान उद्धव को कहुथिले माघ स्नान कले बा माघ मासरे प्रातः स्नान कले कौन धर्म हुए। तेबे आज आम द्वितीय अध्याय श्रवण करिबा भगवान को उद्धव पुणी कौन पचारुछन्ति। विशेष भावरे उद्धव भगवान बहुत शुणवार जिज्ञासा रखिंट आ पुणी कौतरे ना माघ मास विषय, माघ स्नान विषय, माघ व्रत विषय, व्रत पालन कले कौन हुए, कौन हम कौन न हम ए सबू विषय। तेबे व्रत तो आम पालन करवा उद्धव पचारुछन्ति भगवान को, भगवान कहिबे किंतु ता पूर्वरु आसंतु से भगवान को टिके नाम कीर्तन करिबा। मन एक बार हरि बोल, मन एक बार हरि बोल, हरि हरि बोल हरि बोल, हरि हरि बोल हरि बोल, मन एक बार हरि बोल, हरि बोला हरि बोला हरि बोला जगतर नाथ जगन्नाथ महाप्रभु की। मन एक बार हरि हरि बोल, ए मन चंचल। उद्धव प्रकृत रे पचारुछंती माघ मास रे लोकंकर जो मानकर मन चंचल ताको मनटा केमिति स्थिर हबो आ से माने केमिति व्रत पालन करिवे। तेबे एठी द्वितीय अध्याय रे कहउछंती अथ द्वितीय अध्याय श्री भगवान वाच। बोलंती पुरुष उत्तम कहिलो माघ महात्म अवसा सुणीबा कथाए जहा से करंती थोकाए धर्म सुंदर कथा। दर्शक बंधु आपण माने श्रवण कले श्री भगवान कहउछंती उद्धव को जे माघ व्रत जो माने पालन करिवे कहउछंती मु पूर्व अध्याय माघ महात्म कथा कहउतिली आउरी गोटिए कथा कहउची सुण धर्म आउ अधर्म ए विषय रे एठी से वर्णना करउछंती। कौन कहउछंती ना धर्म पालन न करंती परर फल चोरावंती अर्थात किसी लोक अच्छा से धर्म पालन करेनि किंतु अन्य जड़े किसी पुण्य कर चोरइबे पुण्यटा केमी चोरइबे ये गोटे भल कथा अच्छे आज्ञा।
ଅନ୍ୟର କିଛି କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଭାବିବେ ମୁଁ ନିଜେ କରିଦେଇଛି ଏବଂ ସେ ଭାବିବେ ମୁଁ ତା'ର ପୁଣ୍ୟଫଳକୁ ମୁଁ ଗ୍ରହଣ କରିବି। ତେଣୁ ଏ ଗୋଟିଏ ଦର୍ଶନ। ଅନ୍ୟ କଥାରେ ପରକୁ ଯେଉଁମାନେ ହିଂସା କରୁଥିବେ, ବ୍ରତ ପାଳନକାରୀମାନେ ପରହିଂସା ଠାରୁ ଦୂରରେ ରହିବା ଆବଶ୍ୟକ। ବ୍ରତ ପାଳନକାରୀମାନେ ଚୋରି ଏସବୁ ବୃତ୍ତିରୁ ଦୂରରେ ରହିବା ଆବଶ୍ୟକ ଏବଂ ବ୍ରତ ମାନେ ପାଳନକାରୀମାନେ ସଦାବେଳେ ପରର ଅନିଷ୍ଟ ଚିନ୍ତା କରୁଥିବା ଅନାବଶ୍ୟକ। କାରଣ ଏଠି ଲେଖିଲେ ଯେ ପରେ ପ୍ରମାଦ ଚିନ୍ତୁ ଥାଇ, ଯିଏ ପରକୁ କଷ୍ଟ ଦେବାକୁ ସଦାବେଳେ ଚିନ୍ତା, ତାହେଲେ କ'ଣ ନା ଏମନ୍ତ ଭାବେ ଯେଉଁ ନର ଏ ଅଧର୍ମ ଅଟେ ତାହାର ଏ ହେଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଅଧର୍ମ। କାରଣ ଭାଗବତଙ୍କର ବାରସ୍କନ୍ଦ ଯାକ ଏଇ ଗୋଟିଏ ଧାଡ଼ିରେ ସେ ଏଠି ଆମର ସନ୍ଥ ଦୀନକୃଷ୍ଣ ଦାସ ଏଇଠି ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଦେଲେ। କ'ଣ କଲେ ଭାଗବତରେ, ସେ କ'ଣ କହିଲେ ଭାଗବତରେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ କହିଲେ ଯେ ପରୋପକାର ସ୍ୱର୍ଗାୟ ନରକାୟ ପରପୀଡ଼ନମ୍ ଦୁଃଖାୟ ପରପୀଡ଼ନମ୍। ଏଠି ଠିକ୍ କହିଲେ ଏମନ୍ତ ଭାବେ ଯେଉଁ ନର ଏ ଅଧର୍ମ ଅଟେ ତାହା। ତେଣୁ ଏବେ ଆଗକୁ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ସେ ପୁଣି ବର୍ଣ୍ଣନା କରୁଛନ୍ତି ଯେ କିଏ ବା ବଡ଼ିମା କରିଣ ମିଛରେ କରୁଥାଇ ଟାଣ। ଏ କଥାକୁ ଆସନ୍ତୁ ଆମେ ଶୁଣିବା ଭଲ ଭାବରେ। କିଏ ବା ବଡ଼ିମା କରିଣ ମିଛରେ କରୁଥାଇ ଟାଣ, ରାତ୍ର ପ୍ରହରେ ଥାଉ ଯାଇ ମାଘ ସ୍ନାନ କରୁଥାଇ, ଶୀତକୁ ନ ଥାଇ ଯେ ଭୟ ବଡ଼ଇ ପ୍ରକାର ଯାଏ, ଶୈଶନ ବୋଲି କହୁଥାଇ ମିଛେ ମାଘ ସ୍ନାନ କରିବାର ସମସ୍ତ ବିଫଳ ତାହାର। କେତେ ସୁନ୍ଦର କଥା କହିଲେ। ପ୍ରଥମେ ଆରମ୍ଭ କଲେ କିଏ ବା ବଡ଼ିମା କରିଣ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କେହି କେହି ଅଛନ୍ତି, ଆମେ ଆଗରୁ କହୁଥିଲେ ପରର ଫଳ ଚୋରାଉନ୍ତି, ଏଠି କିଏ ସେ ବଡ଼ପଣ ଦେଖେ, ବଡ଼ିମା ଦେଖେ, ଆତ୍ମଗର୍ବ ଦେଖେ, କ'ଣ କରେ ନା ଟାଣ ଟାଣ କଥା କହିବ, ସକାଳୁ ଉଠି ପଡ଼ିବ। ମାନେ ଏଠି ଉଦ୍ଧବ ପଚାରିଛନ୍ତି ଯାହା ଭଗବାନ ଏକଥା କହୁଛନ୍ତି, କ'ଣ ନା କେହି କେହି ବଡ଼ପଣ ଦେଖେଇ, ବଡ଼ିମା ଦେଖେଇ, ଆତ୍ମଗର୍ବ ଦେଖେଇ, ମୁହଁ ଟାଣ ଦେଖେଇ ରାତି ଅଧରୁ ଯାଇ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ ପକାଉଥିବେ। ତାପରେ ସେ କହିବେ ଆମକୁ ଶୀତର କିଛି ଭୟ ନାହିଁ, ଇଏ ସବୁ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ମାନେ ଦିନଟିଏ ଅନ୍ନ ମଧ୍ୟ ଭୋଜନ କରୁଛନ୍ତି, ହବିଷ ବ୍ରତ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ କରୁଛନ୍ତି କ'ଣ ଅତି ଦାରୁଣ ତାରକାଏ ଦୟାଳୁ କଦାଚନ ନୁହେଁ। ସେ ଯଦି ଦୟାଳୁ ନ ହୋଇଥିବ, ସେ ମଦନରେ ଉନ୍ମତ୍ତ ହୋଇଥିବ, ନାରୀ ସଙ୍ଗରେ ସଦାବେଳେ ସଙ୍ଗମରେ ମନ ଥିବ, ତେଣୁ ଆହୁରି ପୁଣି ଲେଖିଛନ୍ତି ବସଇ ହୁତାସନ ପାସେ। ଏଠି ଗୋଟେ ଭଲ କଥା ଆସିଲା, ଗାଧେଇ ପଡ଼ିକି ଆସିବେ, ନିଆଁ ଜଳୁଛି ଆଉ ନିଆଁକୁ ସେକି ହେବା, ଯାଇକି ଖରାରେ ଆମେ ଯାଇ ବସିବା, ଏସବୁ ଯେଉଁମାନେ କରୁଥିବେ ରବି ଉଦୟ ହେବା ଜାଣି ବକ୍ଷଇ ନାନା ଦ୍ରବ୍ୟ ଆଣି, ଯେଉଁମାନେ ଭାବିବେ ସକାଳ ହେଇଗଲା ବହୁ ପ୍ରକାର ଗୁଡ଼ିଏ ଆଣିବା ଭୋଜନ କରିବା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ମାଘ ବ୍ରତ ପାଳନ କରୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତିର ଏ ଯେତିକି ସବୁ ସେ ଯେଉଁ ମାଘ ସ୍ନାନ କରିଛି, ମାଘ ସ୍ନାନ ଆପଣ କହିବେ ମାଘ ସ୍ନାନ କଲି ମୋର ପୁଣ୍ୟ ହେବ, କିନ୍ତୁ ମାଘ ସ୍ନାନର ଯେଉଁ ପୁଣ୍ୟ ଅଛି ଏପଟେ ଯେଉଁ କର୍ମତକ, ଇଏ କର୍ମତକ ସେ ପୁଣ୍ୟକୁ ସବୁ ହରଣ କରିନେବ, ଅର୍ଥାତ୍ ସମସ୍ତ ବିଫଳ ତାହାର, ଏ ସବୁରେ ଫଳ ଆଦୌ ନୁହେଁ। ତେବେ ଆଗକୁ ପୁଣି ସେ କ'ଣ ପାଇବ ଆସନ୍ତୁ ଶୁଣିବା। ସେ ଯେ ଲୋଭଇ କି ସଧର୍ମ ବିଅର୍ଥେ ଲୋଭି ଥାଇ ଶ୍ରମ, ଠକି ମନ ମନ ଭଜନ୍ତି ମନର ସ୍ନାନ କରନ୍ତି, ଶୁଣନ୍ତି ଧର୍ମ ସା
माने भगवान नाम को स्मरण करती ना जे माने धर्मशास्त्र मान जानती किंतु शुणापी आग्रह नुहे एवं जो माने पर धन को हरण करती पर नारी सहित सदावेपी रत था दंडियापण से जो माने जीवन अतिवाहित करती एमाने जदि माघर मसरे सका स्नान करे एमानकर पुण्य नुहे ये पुण्य फल के मिलबनी तेणु लेखिदेले कौन तेणु सकल धर्मनाश स्नान कले हेब किस आड़े तो कर्म शुद्धि नाई एपटे जा खाली माघ स्नान लोक देखाणी को करी तेणु एठारे ता संपूर्ण निषेध तेणु तांकर मध्य कौन सी पुण्य हेब ना एवं आग को कौन कौन माघ मासे धर्म जेते स्वरूप कहिबाकु तोते दर्शक बंधु माघ मास रे एठी उठे भलो नियम लेखिदेले आपण माने एक लेखिकी रखु कौन से नियम देखु माघ मास जो माने व्रत पालन करिवे बा विशेष व्रत पालन करंतु माने करंतु माघ मास रे आपण तेल केबे लगांतुनि एठारे परिष्कार लेखा हेगला कुकुम तैल घेनिण प्रत्यय लेप अंगेण भक्षये बर कोळी मूळे पाळी न पारि हेळा करे अर्थात कौन माघ मास रे तैल लेपन वर्जन्य जेमिति गंगारे स्नान कले साबुन रो आवश्यकता ना आप गंगारे स्नान करा जाए कह देह मली चढ़ेबी साबुन रे किछि फल ना गंगारे स्नान रे आपे आपे देह मईला चली सेमिति माघ मास रे तेल लगेबा उचित नुहे आगुकु तो अच्छी तेल ना धरिया भी उचित नुहे गला द्वितीयतः माघ मास रे मूला बरकोळी भक्षण निषेध एना मूला सस्ता हो जाए जे आप भलि देखिए दीदिन पूर्व मूला दीटा बांधि देते दस टाँह भल कसी मूल दीटा तीन टा जमी माघ मस आसीज देखिए पांच छटा लेखा बंधा हो दस टाँह विड़ा कहीं माघ मस जाणी लोक मैंने बरकोली मूला ये सबू भक्षण करती तेज दर्शक बंधु माघ मस मूला कहीं भक्षण करती जो एक पचार ये गोटे स्वतंत्र अध्याय बरकोली अर्थ बद्रिका बनरु बद्रिका बने नित्य निवास महाप्रभु बद्रिका बनरे बास तेणु बरकोली माने महाप्रभु को समर्पित तेणु बरकोली मूला जो माने भक्षण करती से गोमांस भक्षण सहित सामान तेणुक माघ मस बरकोली मूला भक्षण निषेध आ विशेषकर माघ मस मूला माने बहुत आमर जदि आयुर्वेद पद्धति देखा सेगुड़िक बहुत पाकल हो जाए जहाँ कहुए मानने चेर बाहरी आसी था माघ मस तेणु माघ मूला को भक्षण करती अन्य पृथ्वी माता माँ धरित्री जे कि महाप्रभु को समर्पिता आ से मध्य माघ स्नान करती मूल रु आसुवर पर मूल होवे मूला मूलाटी सब पर मूल ये आलु कखारु कदमी एगुड़ाक नुह मूल पर मूल भेद कर आसे तेणु से मूला लिखिदेले तेणु जे बर भक्षण बरकोली मूले पाड़ी न पारे बरकोली मूला भक्षण निषेध द्वितीयत कौन
करई पाषाण्ड आचरण न थाए अनुराग जार पाखंड वृत्ति आचरण करुथिबो पाषाण्ड जो मान कहा जाए ताले से माने कौन करती ना से माघ मासे धर्म जेते स्वरूप अर्थात ये सब विषय से कहीदेले कौन सत्य न भाषा जो मैंने मिछ कहती अर्थात जो मैंने तेल लगाती जो मैंने बरकोली खाती जो मैंने मूला खाती जो मैंने शास्त्र पुराण को निंदा करती ये गोटे सबुठ बड़ कथा आपण शास्त्र पुराण अध्ययन न करूँ दुख ना कहीं मो मूल धन तोर भाव तोते पाई मोर लाभ लाभ मो दरकार ना मूलर दाढ़े न छाड़े जो मैंने पाई कितु जो मैंने पाईना किसी आवश्यक ना आपड़ निंदा करूँ शास्त्र पुराणर निंदा करवा अनुचित तेणु एटी भल भाव श्रीकृष्ण भगवान बुझौं जे या ग्रंथ को तुम्हें निंदा करनी कि जिते शास्त्र पुराण अच्छी कारण से सबू शास्त्र पुराण केवल भगवान लेखाई तेणुकू निंदा करने अर्थ भगवान को निंदा करवा तेणु शास्त्र पुराण निंदा वर्जन्य तापर कौन कहते आउ गोटे नुआ कथा कह जाती भगवान श्रीकृष्ण उद्धव आउ ये उद्धव शुणुंच भगवान श्रीकृष्ण कहते कौन कहते आसे शुणा सुखे गला दिन दिन को दिन हेला जान एठी गोटे भल कथा आसला कौन ना सुरपतिर ज्येष्ठ नान सुरपति कहले इंद्र इंद्र ज्येष्ठ पुत्र जे कि चित्रसेन जहाँ को नाम चित्रसेन चित्रसेनर अपरिमित बल जोटा को आपण माने सुनी चंती चित्रसेन गंधर्व आसी तुम नारी मेलरे पशी बांधि नेउथिले दुर्योधन को से बणरे लुचिलु तुही जाई की आरे कर्ण घोष यात्रा से चित्रसेन गंधर्व किए से ना जी दुर्योधन को बांधिकी नहीं चली महाभारत यही चित्रसेन कथा एटी कौन ना दिने कौन कले तार अपरिमित तेज अपरिमित तेज थिबा चित्रसेन दिने विचार कले मु मकर स्नान करी अर्थ माघ स्नान माघव्रत पालन करी मासे पर्यंत मु स्नान करी मकर स्नान करी मोर थिबा पाप कारण पाप समस्त को अच्छी पाप काऊ नहीं पाप काऊ छाड़ी आज्ञा एमती कहीं ना जे कह जड़े निष्पापी केमी निष्पापी हम रास्त चली गला बेले जदि अजाणत पिंपुड़ीटे मरी थाए आमर जदि जीवन देवार क्या अधिकार ना तो जीवन नवा कहीं केमी तेणुक से पाप लगे तेणु मन भितर जना अजणा जहाँ कि पाप थी मोर से पाप खंडन हे दूरीत हे मुघ मसर स्नान करी यही माघ मसर स्नान करने उद्देश्य से विचार करे ना एमते सुखे गला दिन दिन को दिन हेला जान विचार कले आग कले दिने एमंत पुण कला जामिनी प्रभात उठिला जामिनी प्रभात जामिनी माने रात्रि रात्रि पाऊ पाऊ प्रभात रु से उठिले उठिकी कौन कले आसंतु शुणा दिने एमंत पुण कला जामिनी प्रभात माधव का गे
दर्शक बंधु सबु पुण्य भितरे जणे लोक माघ स्नान कला माघ व्रत पालन करियो बोली मनरे ते उत्साह नला आनंद सहकारे गला गंगारे स्नान कला सबु कला किंतु भगवान ताकु अभिशाप देले यार कारण कौन कौन भगवान एत निष्ठुर भगवान कौन या करती बास्तव में भगवान से या करती कौन कले देखु प्रथम से लोक कौन कला किए से चित्रसेन तैल मुंडे लगाइण गलाक स्नान करीण जामिनी प्रभातुर तो उठीगला राति नपाणु उठीगला तेल गुड़िए लगे पड़ला तेल लगे हला माने कौटी ना मस्तक लगे सारापर मुंडे लगेला तेल गला स्नान करने को स्नान कर सारा स्नान कर सारापर कौन कले मिलला माधव को आगे ये गोटे भल कथा आम आगर मुकुंद माधव हरे मुरारे आरंभ करते आसटी माधव मस माघ मसटी की माधव मस कहुए केमी आप लेखिक रखत आपम दब प्रत्येक कारण वैशाख ज्येष्ठ ये जी मस सबू ए मसर ना कौन जानते विशाखा नक्षत्र वैशाख ज्येष्ठा नक्षत्र ज्येष्ठ अषाढ़ा नक्षत्र आषाढ़ भद्रा नक्षत्र श्रवणा नक्षत्र श्रावण उत्तर भाद्रपदा पूर्व भाद्रपदा मिश्रित युक्त होगा भाद्रव तापर अश्विनी नक्षत्र आश्विन एवं कृतिका नक्षत्र कार्तिक मृगशिरा नक्षत्र मार्गशिर एवं पुष्या नक्षत्र पौष मघा नक्षत्र युक्त होइथिबारु माघ किंतु ये सब युक्त होइथिबारु यार प्रकृत रे माघ मास कौन कहुए आप देखते बार मसर नाम भल भाव वैशाख मास को आप देखिए प्रथम जदि मार्गशिर मस आड़ जा मसानांग मार्गशिर शीर्ष होम न्याय ताले कौन हम ना से मसटर नाम हूँ केशव मस ये भल कथा तेणु वैशाख मधुसूदन मस ज्येष्ठ त्रिविक्रम मस आषाढ़ बामन मस एवं श्रावण श्रीधर मस भाद्रव ऋषिकेश मस आश्विन पद्मनाभ मस कार्तिक दामोदर मस मार्गशिर केशव मस पौष नारायण मस माघ माधव मस ए माघ मासर पूर्व नाम जहाँ माधव मास फाल्गुन गोविंद मास चैत्र हूँ कृष्ण मास कृष्ण नाम अर्थात ए देवता नाम उत्सर्गित तेणु जेहेतु माघ मासर इष्ट माधव श्री जगन्नाथ मंदिर को आपण जीवे सप्तदा मूर्ति भितर बसी छोटिया मूर्ति जड़े माधव तेणु माधव जेहेतु ये माघ मासर इष्ट माधवंर जेहेतु उपासना ये माघ मासरे तेणुक ये मिलला माधव का किए से ना चित्रसेन मिलीगला पर कौन है यू भगवान पुणी कौन कहते आसतु सुन बोले अज्ञान तु छार भगवान ताकु सांगे सांगे प्रकट होई ताकु अभिशाप देले कौन ना द्रोह अर्जिलु तुरे पामर एटी द्रोह अर्जिलु कहिबार अर्थ कौन दर्शक बंधु भगवान केबे अभिशाप दियंती आउ भगवान जदि अभिशाप दियंती तार निराकरण भारी कष्ट गोटे भल कथा जो माने गुरुद्रोही ताकु भगवान अभिशाप दियंती मन रखंतु गुरुद्रोही जीवन रे केबे हेबेनि सबु पळेबो एठी चित्रसेन सबू जानती भगवान अभिशाप दबार अर्थ कौन कि मुझी ए कम कले मोर यही दोष हम मुझे आनीशु से कर्म करी मुझे जगन्नाथ मुंडिया मारि कूड़े चोरी करके आपरे बेसी पापरे भागी तेणु ये ठीक से हला कले मकर स्नान तो कलु मुंडे तैल कहीं लगेलु आ जदि तैल लगेलु तु ए बुद्धि कलु तोर ज्ञान गोचर ना एवं तु बाघ रूप धारण कर व्याघ्र रूप अर्थात बाघ त्यागर प्रतीक तार दर्शन अलग व्याघ्र रूप अर्थात ये गोटे पशु चोनी नाला तेणु बनस्ते बुलू थाओ बनस्ते बुला कौन ना व्याघ्र होइण दिन बंच गोरु चंडाल सर्वभक्ष्य काम तु करू तार प्रायश्चित गोरु चंडाल मान बाघ हेल्ले तो तु तोर हिंस्र होकर बुलिलु बनस्तरे बुलू तेणु तु बर्तमान से ही जोनी प्राप्ति हो आग को कौन कहले देख सुनी गंधर्व भय कला बहुत विनय होइला हे प्रभु व्याघ्र जेबे हेबी के मन्ते उद्धार लभेबी एथर प्रतिकार
चित्रसेन गंधर्व महाप्रभु पाखरु ए वाक्य शुणी सांगे सांगे पाद तले पड़गले प्रभु मते क्षमा करंतु मोर भूल हो जाइछि आउ मते एथिरु मुक्ति पाइबार उपाय कहंतु कारण मु तो व्याघ्र जनी थरे पाटीरु बाहरी गला माने ता तो निश्चित किंतु मु उपाय एथिरु केमिति मु बंचिबी तेणु से केमिति बंचिबा पई चित्रसेन गंधर्व को भगवान से प्रेतले प्रार्थना कला तार प्रतिकार कहले कौन प्रतिकार कले ना प्रतिकार कहले तू व्याघ्र होबु माने बनरे रहिबु एवं सबु से जंगल सारा तू बुलिबु सतेक बरस मध्य बुलिबु ये सबु सरला मकर स्नान जी प्रश्न आसीगला कौन ना जदि से एटी पाइला कौन ना व्याघ्र जोनी केवल मकर स्नान करी तैल लगे तेबे तेल लगे निषेध आज मन रखु माघ व्रत जो माने पालन माघ मास रे जो माने स्नान करुछंती एबे तेल लगेला परे से मुक्ति केमिति पाइबो एथी भलो कथाटी कहिछंती जे लक्ष्मी माघ स्नान कला परे मते पाइछंती भगवान कहुछंती तेणु उद्धव तुमे मध्य माघ स्नान कर एवं एथी विधाता अर्थ ब्रह्मा ब्रह्मा मध्य मते माघ स्नान करी पाइकी ब्रह्मांडर अधिकारी हेइछंती एवं मकर स्नान हर अर्थात जे कि महाप्रभु देवदेव महादेव सीए कौन कले ना अमर हबार मूल कारण होची केवल माघ स्नान करी आउ इंद्र जी बसी देवलोक अर्थात देवराज इंद्र से मकर स्नान करी माघ स्नान करी माघ व्रत पालन करी स्वर्गरे से इंद्र रूप से भोग करुछंती तेबे कौन हब ना एबे तू मध्य माघ स्नान कर ये तो उपाय पचारिछि किए से चित्रसेन गंधर्व महाप्रभु तांकु कौन उत्तर देवे एथिरु प्रतिकार कर संकटु बारेक उद्धार ये उद्धार पाइब किंतु आज समय आमको संकेत देलाणी आगामी अध्याय चित्रसेन गंधर्व केमिति व्याघ्र मुखरु उद्धार पाइला बा केमिति व्याघ्र जोनिरु उद्धार पाइला ए माघ मासर महात्म्य आम श्रवण करिबा आज आम कथा को यही सांग करिबा जय जगन्नाथ।